ये दुनिया कई विचित्र चीजों से भरी पड़ी है। यहाँ आपको इंसान के अलावा प्रकृति की अद्भुत रचना देखने को मिलती है, जिन्हें देखकर हर कोई हैरत में पड़ जाता है। समुद्र से लेकर घने जंगलों में रहने वाले जीव और आसमान में उड़ते पक्षी, सब कुछ कितना खूबसूरत लगता है। इनमें से कई जानवरों को हम अपने घरों में पालतू बनाकर रखते हैं, जिनसे एक अलग प्रकार का लगाव हो जाता है। छोटे बड़े ये जीव दिखने में बेहद क्यूट होते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ जानवर भोले चेहरे के पीछे बेहद खूंखार होते हैं। जी हाँ, आज हम आपको ऐसे ही कुछ जानवरों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिनकी शक्ल देखकर हर कोई धोखा खा जाता है, लेकिन इनका एक हमला आपकी जान भी ले सकता है। तो देर किस बात की, आइए शुरू करते हैं। पफर फिश। अपनी अलग बनावट के लिए मशहूर पफर फिश महासागर के उस हिस्से में पाई जाती है जहां पानी का तापमान थोड़ा गर्म होता है। दुनिया भर में इस मछली की 120 से ज्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। पफर फिश अपने मुंह में पानी और हवा भरकर अपना आकार किसी बॉल की तरह बनाने में माहिर है। ये ऐसा खतरा महसूस होने या अपने दुश्मन को डराने के लिए करती है। इसके रूप और चटकीले रंग को देखकर अक्सर लोग इसकी तरफ आकर्षित हो जाते हैं और इसे पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन यही उनकी सबसे बड़ी गलती साबित हो जाती है। दरअसल पफर फिश खूबसूरत होने के साथ साथ काफी जहरीली भी होती है। पफर फिश में टेट्रोडोटॉक्सिन नामक जहर पाया जाता है, जो साइनाइड से 1200 गुना ज्यादा जहरीला होता है। इसके जहर से 30 वयस्क लोगों की 24 घंटे के अंदर मौत हो सकती है। इतनी जहरीली होने के बावजूद भी जापान में इस फिश से लजीज डिश बनाई जाती है। लेकिन अगर इस मछली को पकाने में जरा सी भी गलती हो गई तो इसका जहर आपको मौत की नींद सुला सकता है। जापान में एक स्पेशल स्कूल में पफर फिश को काटने और पकाने की ट्रेनिंग दी जाती है। अगर इस मछली को गलत तरीके से काट कर पकाया गया तो आपकी मौत होना तय है। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि क्यूट दिखने वाली ये मछली जानलेवा साबित हो सकती है। स्लो लॉरिस। अब भला इस क्यूट जानवर को देखकर प्यार क्यों ना आए, लेकिन इसकी मासूम आंखें अक्सर इंसान को धोखा दे जाती हैं। जी हाँ, प्यारा सा दिखने वाला ये जानवर आपको मौत के घाट उतार सकता है। भारत, चीन, बर्मा, फिलीपींस और बांग्लादेश में पाया जाता है। गोल सिर, बड़ी बड़ी आंखों वाला ये जीव बेहद मासूम लगता है। वैसे तो स्लो लॉरिस काफी शांत स्वभाव का जानवर है, लेकिन अगर इसे गुस्सा आ जाए तो इसका एक बाइट आपकी मौत का कारण बन सकता है। स्लो लॉरिस फल, छोटे कीड़े और पक्षियों के अंडे खाकर जीवित रहता है और कम से कम 20 साल तक जिंदा रहता है। यूं तो इस जीव को खतरनाक नहीं माना जाता, लेकिन चिढ़ाने, उकसाने या खतरा महसूस होने की स्थिति में ये इंसान को काट लेता है, जिसकी वजह से पीड़ित के शरीर में सूजन आ जाती है। अगर समय पर उपचार ना किया जाए तो व्यक्ति की मौत होना तय है। दरअसल स्लो लॉरिस के शरीर में जहर की काफी मात्रा मौजूद होती है, जो किंग कोबरा के जहर के जितना खतरनाक और जानलेवा होता है। तो अगली बार आप स्लो लॉरिस के पास जाएं तो जरा सावधान रहें। इसे चिढ़ाने या उकसाने की कोशिश बिल्कुल ना करें। एंट ईटर। हाथी जैसी सूंड वाला ये जीव चींटियों और दीमक को खाकर जिंदा रहता है। इसकी सूंघने की शक्ति कमाल की होती है। इसके भोजन की वजह से इसका नाम एंट ईटर रखा गया है। एंट ईटर कुछ सेकंड्स के अंदर अपनी सूंड से चींटियों और दीमक को खा जाता है। इसके लंबे और मजबूत नाखून इस काम में इसकी मदद करते हैं। एंट ईटर अपने नाखूनों से चींटियों के बिल को तेजी से खोदता है और सूंड की मदद से उन्हें खा जाता है। ये इंसानी बस्ती से दूर शांत इलाकों में पाए जाते हैं। ये चींटी खोर जीव दक्षिण और मध्य अमेरिका के कुछ इलाकों में पाया जाता है, जिसके पास ना तो बड़े दांत होते हैं और ना ही इनके देखने और सुनने की शक्ति अच्छी होती है। लेकिन बावजूद इसके एंट ईटर को इंसानों के लिए खतरनाक माना जाता है। क्यूट और शांत दिखने वाला ये जीव अपने तेज धार वाले नाखूनों से इंसान की बॉडी पर इस तरह हमला करता है कि उसके चीथड़े हो जाएं। ऐसा ही एक मामला ब्राजील से सामने आया था, जब एक व्यक्ति गलती से एंट ईटर के इलाके में चला गया।
फिर क्या था, एंट ईटर ने पलक झपकते ही उस आदमी पर अपने नाखूनों से जोरदार हमला कर दिया। घटना के कुछ देर बाद पीड़ित व्यक्ति की मौत हो गई। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि चींटियों को खाने वाला ये जीव इंसान की मौत का कारण बन सकता है। मूस। हिरण और बारहसिंगा के परिवार से ताल्लुक रखने वाला मूस आपको किसी भी एंगल से घातक नहीं लगेगा। ये बेहद शांत स्वभाव का जीव है जो पेड़ पौधों को खाकर जिंदा रहता है। कनाडा, अलास्का, न्यू इंग्लैंड और रूस में पाया जाने वाला मूस इंसानों पर हमला करने में जंगली भालू से भी तेज है। ज्यादा छेड़छाड़ करने पर या खतरा महसूस होने की स्थिति में मूस अपने लंबे पैरों और सींग से सामने वाले पर घातक प्रहार करता है। अगर इंसान जमीन पर गिर जाए और ये अपने पैरों से पेट या छाती पर वार कर दे तो पीड़ित की मौत होना तय है। इसके जबड़ों में मौजूद दांत काफी नुकीले होते हैं जो कठोर चीज को आसानी से काटने की ताकत रखते हैं। अमेरिका में हर साल भालू की तुलना में लोग मूस के हमले से ज्यादा घायल होते हैं। ये जीव अपने से दोगुना ताकतवर जानवर से टक्कर लेने में भी नहीं घबराता। पॉइजन डार्ट फ्रॉग। मेंढक की 175 प्रजातियों में से एक पॉइजन डार्ट फ्रॉग दिखने में बेहद खूबसूरत और आकर्षक लगता है, लेकिन ये दूसरे मेंढकों के मुकाबले ज्यादा जहरीला और खतरनाक होता है। चटकीले नीले रंग के इस मेंढक के शरीर पर काले रंग की धारियां बनी होती हैं। प्यारा और क्यूट लगने वाला डार्ट फ्रॉग चलती फिरती मौत से कम नहीं। अगर आप इसके आकर्षक रंग को देखकर इसे छूने की कोशिश करते हैं तो जरा सावधान हो जाइए, क्योंकि इसकी रंगीन खाल पर खतरनाक जहर मौजूद होता है। इसको मात्र छूने से ही आपकी जान जा सकती है। क्या आप जानते हैं कि इसका नाम डार्ट फ्रॉग क्यों रखा गया? दरअसल अमेरिका के वर्षावन में रहने वाले आदिवासी किसी जमाने में इस मेंढक के जहर को अपने तीर पर लगाते थे, जिससे शिकार आसानी से मर जाता था। इसी वजह से इसका नाम डार्ट फ्रॉग रखा गया। चूंकि ये जहरीला होता है, इसलिए इसके नाम के आगे पॉइजन जोड़ दिया गया। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि ये मेंढक आपके लिए कितना खतरनाक है। वुल्वरीन। भालू की तरह दिखने वाला ये जीव वुल्वरीन है, जिसे आपने कॉमिक्स और कार्टून कैरेक्टर्स के रूप में देखा होगा। इसका आकार भालू से काफी छोटा होता है, लेकिन इसकी हुंकार सुनकर आपके कान खड़े हो जाएंगे। वुल्वरीन के पंजे काफी शक्तिशाली और धारदार होते हैं, जो किसी भी कठोर चीज को चीरने की ताकत रखते हैं। शांत और क्यूट दिखने वाला ये जीव भूख लगने की स्थिति में भालू और भेड़ियों के मुंह से शिकार छीनने में भी माहिर है। स्वभाव से बेहद आक्रामक ये जीव गुस्से में अपने से बड़े जानवर पर हमला कर सकता है। वुल्वरीन की सूंघने की शक्ति कमाल की होती है। ये दूर से ही अनजान या अपरिचित व्यक्ति की गंध पहचान लेता है। इसके दांत और पंजे इतने धारदार होते हैं कि इंसान या शिकार के कई हिस्से कर दे। कहा जाता है कि वुल्वरीन अपने शिकार को खाते समय उसकी हड्डियां भी नहीं छोड़ता और उन्हें भी चबा जाता है। वैसे तो आमतौर पर ये जीव इंसानों से दूरी बनाए रखता है, लेकिन अगर गलती से कोई इंसान इसके इलाके में घुस जाए तो उसका वापस आना बेहद मुश्किल है। लेपर्ड सील। आप में से कई लोगों को लेपर्ड सील बेहद पसंद होगी, और हो भी क्यों ना, ये दिखने में काफी आकर्षक और क्यूट जो होती है। कई चिड़ियाघरों में लेपर्ड सील का अनोखा गेम शो भी दिखाया जाता है, लेकिन ये क्यूट जानवर कई बार इंसान के लिए खतरे की घंटी साबित होता है। 3 मीटर लंबी और 350 किलोग्राम वजन वाली लेपर्ड सील का फेवरेट खाना पेंगुइन होता है, लेकिन पानी के अंदर ये कई बार इंसान पर हमला कर देती है। लेपर्ड सील के दांत बहुत तेज और नुकीले होते हैं, जो आपको पल भर में घायल करने या टुकड़े करने की ताकत रखते हैं। आमतौर पर सील अंटार्कटिका के बर्फीले पानी में रहना पसंद करती है, लेकिन कई बार समुद्र के किनारे सील द्वारा इंसान पर हमला करने के मामले सामने आ चुके हैं। ये खाना ना खाने या भूख लगने की स्थिति में समुद्र किनारे एंजॉय कर रहे लोगों को अपना शिकार बनाने से परहेज नहीं करती, इसलिए इन्हें इंसानों के लिए खतरनाक माना जाता है। तस्मानियन डेविल। चेहरे से चूहे और शरीर से भालू जैसा दिखने वाला तस्मानियन डेविल मूल रूप से ऑस्ट्रेलिया का था, लेकिन अब ये तस्मानिया के द्वीप जंगल में पाया जाता है।
इस जीव का नाम लुप्त हो रही प्रजातियों की सूची में शामिल किया गया है। चूहे की तरह दिखाई देने की वजह से कई लोगों को ये घातक नहीं लगता है, लेकिन आपको बता दें कि ये एक मांसाहारी जानवर है जो हड्डियों और मरे हुए जानवरों को खाकर जिंदा रहता है। वैसे तो तस्मानियन डेविल कुछ डरपोक किस्म का जीव होता है जो ज्यादातर छिप कर रहना पसंद करता है, लेकिन उकसाने या खतरा महसूस होने की स्थिति में ये इंसान पर भी हमला कर सकता है। इसके दांत काफी नुकीले होते हैं जो आसानी से हड्डियों का चूरा बना देते हैं। ऐसे में ये जीव इंसान का क्या हाल करेगा आप खुद ही सोच सकते हैं। लिहाजा इस बड़े आकार के चूहे से दूर रहने में भलाई है। मोनार्क बटरफ्लाई। इस सुंदर सी तितली को पहली नजर में देखकर आप सोच भी नहीं सकते कि ये किसी पर हमला भी कर सकती है, क्योंकि रंग बिरंगी ये तितली फूलों का रस पीकर जिंदा रहती है। तो ऐसे में ये तितली किसी को नुकसान कैसे पहुंचा सकती है। रंग बिरंगी ये तितली देखने में बेहद खूबसूरत लगती है और आंखों को सुकून का एहसास कराती है, लेकिन तितली की ये प्रजाति काफी जहरीली भी होती है। दरअसल मोनार्क तितली जहरीले दूध वाले पौधों को चूस कर अपना पेट भरती है। वो अपने शरीर में जहर को अवशोषित कर उसे जमा कर लेती है। ये तितली परेशान होने की स्थिति में एक साथ झुंड बनाकर व्यक्ति पर हमला करती हैं और अपना जहर उसके शरीर में छोड़ देती हैं, जिससे खून के थक्के जमना और कार्डियक रेस्ट हो सकता है। इसके जहर से इंसान की मौत होने के मामले बहुत कम सामने आते हैं, लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि ये तितली आपके लिए घातक हो सकती है। जायंट पांडा। स्वभाव से शांत और इंसानों से दूर रहने वाला पांडा काफी आलसी होता है, जो ज्यादातर समय छिपा रहता है। चीन के ठंडे और पहाड़ी इलाकों में पाए जाने वाले पांडा शाकाहारी होते हैं। उनका मनपसंद भोजन बांस है। इसका गोल शरीर और बड़ी बड़ी आंखें देखकर आपको यकीन नहीं होगा कि ये आपके लिए जानलेवा हो सकता है। वैसे तो ये जानवर काफी शांत रहता है, लेकिन अगर किसी भी वजह से आपने इसे चिढ़ाने या इसके इलाके में जाने की कोशिश की तो पांडा आपको नहीं छोड़ेगा। ये अपने इलाके में आने वाले व्यक्ति पर जोरदार हमला करता है, जो जानलेवा साबित होता है। हमारे सामने ऐसे कई मामले आते हैं जब पांडा ने चिड़ियाघर में घूमने आए पर्यटकों पर हमला किया। तो अगली बार अगर पांडा को देखकर एक्साइटेड होने से पहले जरा सतर्क हो जाएं। तो ये थे वो 10 जानवर जो दिखने में तो बेहद क्यूट और शांत होते हैं, लेकिन कब किस पर हमला कर दें ये कोई नहीं जानता। ऐसे में खुद की सुरक्षा का ध्यान रखें और इन्हें क्यूट समझकर ना छेड़ें। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल भी सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।